आपके घर में आपके दादाजी हो सकते हैं, पिताजी हो सकते हैं, आपके पति भी हो सकते हैं, कोई भी हो। हर घर में कोई ना कोई एक ऐसा इंसान रहता है जो खर्राटे भरता है। अगर वो खर्राटे भरेगा तो रात में आप उनके बाजू में बगल में सो नहीं पाएंगे और आपकी नींद भी डिस्टर्ब होगी। कई बार मेरे साथ भी ऐसा हुआ, ग्रुप में मैं शिरडी चले गया घूमने, वहाँ पे मेरा दोस्त रूम में खर्राटे भर रहा था, मैं पूरी रात नहीं सोया। लेकिन आज हमारे पास सॉल्यूशन है, तो मैं आप सबके साथ शेयर कर रहा हूँ। आप भी घर पे करेंगे तो 20 दिन के अंदर ये जो समस्या है पूरी तरह से हल हो जाएगी। तो कैसे करना है वो देखिए। सबसे पहले हमें राइट साइड इस तरह से बैठना होगा और यहाँ पे ये देखिए, ये जो चेस्ट है, निप्पल है, निप्पल के बिल्कुल सामने यहाँ पर हमारा जो है थाइमस ग्लैंड होता है। तो इसमें क्या है करना है हमें, तो सबसे पहले हमें क्या करना है कि इधर राइट साइड से लेफ्ट साइड की तरफ 12 बार इस तरह से हम ऐसे क्रॉस में इस तरह से, देखिए एक पॉइंट इधर जाएगा, एक इधर जाएगा और बिल्कुल यहाँ पे सेंटर में आपको प्रेशर आना चाहिए। कैसे करना है, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12। ठीक। अब जैसे हमने राइट से लेफ्ट की तरफ सबसे पहले 12 बार किए, उसके बाद फिर हम लेफ्ट से राइट की तरफ करेंगे सेम, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12। ठीक, ये हमारा हो गया। उसके बाद कम से कम 5 सेकंड का गैप करेंगे, फिर वापस करेंगे, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12। ठीक, वापस करना है, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12। यहाँ पर थाइमस ग्लैंड होता है, उसे ही स्टिमुलेट करने के लिए ये पॉइंट दिया जाता है। ये करने के बाद देखिए 12 इधर किए, 12 इधर किए, वापस हमने 12 इधर किया, 12 इधर किया, मतलब 2 राउंड करना है। उसके बाद में क्या करना है, यहाँ से यहाँ तक वापस हम राइट से लेफ्ट की तरफ चेस्ट करेंगे, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12। अब इधर करेंगे, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12। वापस इसे दोहराना है जैसा हमने उसमें दोहराया था, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12। वापस इधर करेंगे, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12। बस ये करके आपको छोड़ देना है। 20 दिन अगर आपने सोने से 1 घंटा पहले इसे आपने किया तो गारंटी के साथ उनका जो खर्राटे भरना है वो बिल्कुल कम हो जाएगा या ख़त्म हो जाएगा। ठीक है, धन्यवाद।